जंगल के बीच तारों से भरी एक रात थी, बेबी शेरू और बेबी चिट्टू डर और उत्सुकता से जंगल के रास्ते पर चल रहे थे, बेबी शेरू ने लाल टी शर्ट और ग्रे शॉर्ट्स पहने थे, जबकि बेबी चिट्टू ने पीली टी शर्ट और नीले शेरू ने धीरे से सिर हिलाया लेकिन उसका चहरा भी डर से भरा हुआ था हमें पता करना होगा उसने कहा कोशिश करते हुए खुद को सासी दिखाने की अचानक एक ठंडी हवा चलने लगी पेड सरसराने लगे चिट्टू ने शेरू का हाथ पकड़ लिया और कहा ये क्या था शेरू ने कापती आवाज में कहा शायद हवा है लेकिन वह खुद भी डर चुका था फिर भी वे आगे बढ़ते रहे जंगल की हवा भारी होती गई और पेडों की परचाईयां डरावनी लगने लगी तभी दूर से फुसफुसाहट सुनाई दी दूनों वहीं रुक गए उनकी आँखों में डर था हम अकेले नहीं हैं शेरू ने धीरे से कहा रात फुसफुसाहट अब एक डरावनी हंसी में बदल गई चिट्टू का चहरा सफेद पड़ गया हमें भागना चाहिए उसने घबराते हुए कहा लद्धी ये दे नियाब किया लेकिन शेरू ने कहा हमें इसका सामना करना होगा नेटी, सै, टी, वह डद्धेस के सियाद्य सांध्या सतादन भडर में होते हुए भी भागने को तयार नहीं था अंधेरे से एक भयानक आकरिती उभरी चिट्टू ने कामते हुए कहा वो भूत है शेरू ने उसका हाथ थामा और कहा हम इसे साथ में सामना करेंगे दोनों तयार थे बिना पीछे हटे फिर अचानक एक तेज हवा चली और वह आकरिती गायब हो गई जंगल शान्त हो गया केवल पत्तियों की सरसराहट सुनाई दे रही थी चिट्टू ने कहा क्या ये खत्म हो गया शेरू ने मुस्कुराते हुए कहा हाँ हमने इसे भगा दिया इसे दोनों अब चांधनी में खड़े थे डर पीछे छूट चुका था शेरू ने कहा हमेशा साथ रहेंगे चिट्टू ने हंसते हुए सिर हिलाया और वे जंगल से बाहर निकल गए अब नियमावादी साज इसी नहीं तेंगे अपने इस साहसिक कारनामे के साथ